मोहम्मद वहीदुद्दीन अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर खुश्क खांसी है, क्या करूं? खुश्क खांसी के लिए बेहतरीन इलाज है, अदरक का रस निकालो, उसमें शहद मिलाओ और उसमें ज़रा सी काली मिर्च खुद पीस के 2-3 चुटकियाँ उसको मिक्स करके उसको लिक करो, बेहतरीन इलाज है। लंबा सजदा करो, बेहतरीन इलाज है। इसके साथ अदरक लहसुन, लंबा सजदा करो, 2 कप पानी लो, 1 इंच का टुकड़ा अदरक का, 3 तुरियाँ उसमें लहसुन की, 3 डंडियाँ 3 इंच की दालचीनी की उसमें डालो, ज़रा सा उसमें गुड़ डालो, अच्छी तरह उसको इतना पकाओ कि 2 कप पानी 1 कप रह जाए, उसको छान के 1 कप सुबह शाम पियो। खुश्क खांसी का बेहतरीन इलाज है। अगर कोई चीज़ मुयस्सर नहीं है, सिंपल गुड़ लो, उसको मुंह में रखो, लंबा सजदा करो और गुड़ चूसो, बेहतरीन इलाज है इंशाअल्लाह रहमान।